अरे ये क्या, ये कैसी आवाज है? दीदी जल्दी मेरे साथ कमरे में चलो। क्यों, क्या हुआ? अंदर कमरे से न जाने कैसी कैसी आवाजें आ रही है। ऐसा क्या है? चलो मैं तुम्हारे साथ चलती हूँ। दीदी संभल कर चलना। अरे यहाँ तो कुछ नहीं है, मैं जा रही हूँ। बाप रे! दीदी आवाज सुनी आपने? चुप हो जा। ये लॉलीपॉप यहाँ कहाँ से आया? चलो देखते हैं। दीदी संभल के। कोई गेट के पीछे तो नहीं? अरे बाप रे! अरे बच्चों रुक जाओ, ये मैं हूँ तुम्हारा पापा। अरे पापा, आप ये क्या करते रहते हो? हम कितना डर गए थे पता है आपको? और आप कहाँ जा रहे हो? लाइक सब्सक्राइब तो करके जाओ।